अस्सलाम वालेकुम वीवर्स, आज डेट है 26 दिसंबर 2024। टाइम हो गया शाम के 6:10 1 to 7 अब 20 मिनट रनिंग लेट सनामा अप्रोच कर रही है। तो आज इसके साथ लोकोमोटिव आ रहा है HBU 2841 8041। काफ़ी अर्से के बाद ये लोकोमोटिव जो है लिंक की गाड़ी के साथ आया है। यानी लिंक की जो गाड़ी होती है वो होती है एक्सप्रेस ट्रेन की, और गुड्स का तो आपको पता होगा माल गाड़ी ठीक है। तो 8041 जो है ये पहले था ओनली फिट फॉर गुड्स, लेकिन आजकल इसको लिंक की गाड़ी के साथ जो है ना परमानेंट लिंक पर लगा दिए गए। यानी कि तकरीबन दूसरी से तीसरी दफ़ा ये लोकोमोटिव जो है 1 to 7 की वर्किंग कर रहा है। तो कैप्चर करते हैं फिर 8041 को 1 to 7 आपके साथ 55/2 किलोमीटर नंबर से। तो अंधेरा तो आज काफ़ी हो गया है। ट्रेन 20 मिनट लेट ना होती, राइट टाइम होती तो फिर डे लाइट में वीडियो बन जाती, लेकिन किस्मत की बात है 8041 फिर आज अंधेरे में आ रहा है। और सुबह तो यानी कि ये दिन के उजाले में गया था 1 to 8 डाउन के साथ, लेकिन 1 to 8 डाउन कैप्चर करने में आजकल आता नहीं है। तो विसल ड्राइवर तो वाकिफ़ हैं इस पर जो आ रहे हैं, तो हो सकता है कि चांसेस हैं कि वो विसल जो है ना एक तो लाजमी बजाएंगे। ठीक है, तो 8041 का फिर विसल सुनते हैं, मुझे उम्मीद है बजाएंगे। 8041 का विसल सुनते हैं कि इसका ओल्ड विसल है या फिर कोई और विसल लगा हुआ। पहले तो इसका विसल जो लगा हुआ था वो बड़ा स्वीटेस्ट था। आप आज चेक करते हैं कि कौन सा विसल जो है ना इसको लगा हुआ है, न्यू लगा हुआ है या फिर वही ओल्ड है, वो भी अगर ड्राइवर ने विसलिंग की तो थोड़ा साइड से होकर 1 to 7 की पासिंग देखेंगे हम। इस जगह से देखते हैं 1 to 7 की पासिंग। बहुत ही स्लो आ रही है ट्रेन आज तो।